हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर आसिफ, स्पाइन एंड स्पोर्ट्स इंजरी स्पेशलिस्ट। आज हमारे साथ मिस्टर शेरिंग हैं। ही इज फ्रॉम लद्दाख एंड ही हैज बीन सफरिंग विद द बैक पेन अलॉन्ग विद दैट नर्व रूट कंप्रेशन। जो इनका L5S1 का नर्व रूट है उसमें डिस्क बल्जिंग की वजह से इम्पिंचमेंट हुआ है और इम्पिंचमेंट की वजह से इनका नर्व रूट कंप्रेस्ड है और इनको लेग में, बैक के साथ साथ लेग में भी पेन जाता है और नीचे टो तक पेन जाता है इनको। तो पूछेंगे एक बार शेरिंग से कि क्या हुआ था, कोई आपने वेट उठाया था, कैसे दर्द स्टार्ट हुआ था? जी सर, मैंने ये हैवी लिफ्टिंग किया था। हैवी लिफ्टिंग जिम में एक्सरसाइज किया था? जो घर के जो काम होते हैं। अच्छा, घर के काम में कोई हैवी लिफ्टिंग किया था, कोई भारी वेट उठा लिया था? भारी वेट उठा लिया। तो उसके बाद से ये दर्द स्टार्ट हो गया? हाँ, उसके बाद से हुआ। अच्छा, तो दर्द जब हुआ था तो शुरू में सिर्फ कमर में था, पैर में जाता था या शुरू से पैर में जाता है? नहीं सर, पहले कमर में ही था। पहले कमर में था? कुछ महीने तक। कुछ महीने तक कमर में था, मतलब 1-2 महीने तक। फिर उसके बाद धीरे धीरे नीचे की ओर जाना। धीरे धीरे नीचे की ओर जाने लगा। तो उस वक्त तक आपने दिखाया नहीं था डॉक्टर को जब ये दिखाया था? ले में दिखाया था डॉक्टर को, लेकिन फिर इतना वो नहीं हो पाया। फिर उसके बाद जो लॉकडाउन हो गया था उसकी वजह से तो ये इनको जब ये हुआ था प्रॉब्लम, तब उस वक्त इनको प्रॉपर इसका गाइडेंस नहीं मिला था, तो ये फॉरवर्ड बेंडिंग करते रहे थे बैक में पेन स्टार्ट होने के बाद। और उसके बाद जब ज़्यादा फॉरवर्ड बेंडिंग हम करते हैं नर्व रूट कंप्रेशन डिस्क इंजरी में, तो वो पेन जो है वो लेग में भी ट्रांसफर होने लगता है। तो अगर इनका सही टाइम पे इनको गाइडेंस मिलती और ट्रीटमेंट मिलता तो शायद इनका उस वक्त पेन कंट्रोल में आ जाता। लेकिन उसके बाद इन्होंने ले में भी दिखाया डॉक्टर को और कुछ मेडिकेशन वगैरह लिया होगा जिससे पूरी तरह बेनिफिट है। ये हमारे पास आना तो काफ़ी टाइम से चाह रहे थे, बट लॉकडाउन की वजह से थोड़ा दिल्ली में इनको आने को प्रॉब्लम हो रही थी और अब ये आए हैं हमारे पास। आज इनका हम एक एग्जामिनेशन करने के बाद फर्स्ट सेशन इनको हम कार्डियोवैस्कुलर एडजस्टमेंट देंगे। आइए मिस्टर शेरिंग। तो सबसे पहले चेक करेंगे कि L5S1 में अभी भी इनका स्वेलिंग है, टेंडर है या नहीं है। जहाँ मैं दबा रहा हूँ यहाँ दर्द है आपको? नहीं सर, नहीं। इधर इधर थोड़ा सा है, इधर ये। और जो आपको दर्द जाता है वो इसमें लेफ्ट लेग में आता है? लेफ्ट में आता है। सो ये जो इनका L5S1 का पोस्टीरियर लैटरल नर्व रूट है, उस नर्व रूट के जहाँ कंप्रेशन है वहाँ दबाने में अभी भी इनको थोड़ा टेंडर है। 1 साल हो गया जबकि इनकी प्रॉब्लम को, इंजरी को, मगर अभी भी इनको यहाँ दबाने से पेन आती है। सो बिफोर एडजस्टिंग द L5S1 we would like to see his leg length so that we can come to know about the pelvis alignment. Just relax, loose. So his right leg is short and left leg is bit long. So this is long leg, short leg. That always happened, as I mentioned you, because of the pelvis imbalance. So जब pelvis imbalance होता है, most of the time primary cause is pelvis imbalance, then you got injured your disc. And in some cases, when your disc got injured and you got disc bulging, nerve root compression, so body अपने आप ऑटोमेटिकली अपने को नर्व रूट कंप्रेशन को अवॉइड करने के लिए दूसरी साइड एडजस्ट कर लेती है और वो एक पोस्चरल मिसअलाइनमेंट होता है। तो इनको हम सबसे पहले इलियम को थ्रस्ट देंगे, इंटीरियर। रिलैक्स रिलैक्स, लूज लूज। उसके बाद ट्रांसवर्स प्रोसेस को मोबिलाइज करेंगे। बिल्कुल ढीला रखना है आपने, ठीक है? यस, और ढीला रखिए, डोंट मेक इट टाइट, बिल्कुल आराम से रखिए, क्लोज रखिए। L4 L5 L5S1 दोनों को रिलैक्स करेंगे। इनका अपर स्पाइन, डॉर्सल स्पाइन, थोरेसिक स्पाइन भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि जब नीचे लॉन्ग लेग शॉर्ट लेग होता है तो डॉर्सल थोरेसिक स्पाइन है वो भी कंपनसेट करता है दूसरी तरफ।
this side is up and this side is down. Okay. Sure. Let's start with the T1. We'll start the adjustment of T1 first. The selection है बिल्कुल आराम से ढीला छोड़ दिया बॉडी को, लूज. Yes, loose, relax, relax. Okay, T5, relax, breathe in, breathe out, कंधा ढीला छोड़िए, बस it. Yes. Breathe in, breathe out, relax. मेरी तरफ टर्न करिए, साइड टर्न, साइड से लेट जाइए, साइड से. इस लेग को बेंड करिए, लूज लूज, रिलैक्स. हाथ पकड़िए अपना, होल्ड. Just relax, yeah, relax, don't worry, just relax. Breathe in, breathe out. कंधा ढीला रखिए बिल्कुल, बैक को ले लो, लूज. उस तरफ घूमिए, टाइट नहीं करना है बॉडी, रिलैक्स रखो, डरो नहीं. इसको सीधा रखिए और सीधा. रिलैक्स, लूज. ये पकड़ लीजिए यहाँ से. लूज. ब्रीद इन, लंबा सांस लीजिए, ब्रीद आउट, स्ट्रेट. तो कैसा लग रहा है अभी? थोड़ा रिलैक्स लग रहा है पहले से? Yes, अभी थोड़ा और इम्प्रूव होगा, 24 आवर्स में ये और इम्प्रूव होगा. So this was the adjustment for his L5S1 root compression along with his thoracic and pelvis adjustment. So if you have any similar problem, if you have any disc issue, if you have any spinal issue, please write your problem in our comment box. We will get back to you. And thank you viewers for watching our video. Thank you for sharing our video. Thank you very much for supporting us.